Hello students, so till now we have discussed about the Europe in three parts, and now today we are going to discuss the another divisions of the Europe, in which we are going to discuss about the Scandinavian countries, West European countries and Iberian Peninsula. As you remember, in the first lecture we have discussed that Europe is a peninsula of peninsula. So wo jo peninsula wala word tha, that is going to come in this lecture also. See, this Scandinavian countries are those countries which are located on the peninsula of Scandinavia. मतलब एक पेनिनसुला है जिसका नाम क्या है, स्कैंडिनेवियन पेनिनसुला. उन स्कैंडिनेवियन पेनिनसुला के अंदर ये तीन इंपॉर्टेंट कंट्रीज लाई करती हैं. दे आर कॉल्ड डेनमार्क, नॉर्वे एंड स्वीडन. दीज थ्री आर द इंपॉर्टेंट कंट्रीज विच बिलोंग टू दिस नॉर्डिक और स्कैंडिनेवियन कंट्रीज. ओके, आपको इतना क्लियर होना चाहिए. आई हैव inserted one map, you can see clearly the location of Denmark, you can see clearly Denmark, Norway and Sweden. So we have formulated one thing to remember this. Aap logon ne science pe padha hoga DNA. Now my channel name is Sandeep Agarwal, so you can replace this A by S, by S. So this D for Denmark, N for Norway and S for Sweden. This is so simple, so it becomes very simple for you if you learn like this. Otherwise you cannot cramp. Okay, that is sure. So by DNS you can learn the countries of the Nordic countries. Okay, now the next part is West European countries. What are the West European countries? They are United Kingdoms, UK, Ireland and France. जैसे कि आप मैप में देखोगे उसमें क्या होता है कि जैसे दिस इज फ्रांस. अब फ्रांस के ऊपर आप जाओगे थोड़ा सा तो यहाँ पे आपको यूके दिखेगा, और यूके के पास में क्या दिखेगा, आयरलैंड. यूके के पास में क्या दिखेगा, आयरलैंड. सो दिस इज हाउ इट इज अरेंज द वेस्ट यूरोपियन कंट्रीज, यूके, आयरलैंड एंड फ्रांस. दिस इज इजी टू लर्न इफ यू आर सीरियस अबाउट योर स्टडीज. तो आपने हमेशा देखा होगा कि डेली न्यूज के अंदर there is a conflict between Ireland and UK. I would like to tell you one story about this Ireland, that in daily news kya hota hai, dhyan se suno Charvi, ki Ireland ka kya hota hai, Ireland ka kya hota hai ki Ireland wants to become separate nation, they do not want to be a part of United Kingdoms. Dhyan se sunna, jo UK hai, UK wants Ireland to be its part, but Ireland kya chahta hai, Ireland dekho uske kone mein UK के बिल्कुल अटैच नहीं है. देर इज अ वॉटर बॉडी बिटवीन यूनाइटेड किंगडम्स एंड आयरलैंड. सो आयरलैंड वॉन्ट्स टू गेट सेपरेटेड फ्रॉम यूनाइटेड किंगडम्स. इट वॉन्ट्स टू बी अ सेपरेट नेशन, बट यूनाइटेड किंगडम्स इज दे आर नॉट अलाउइंग आयरलैंड टू बी अ सेपरेट नेशन. सो देर इज अ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन आयरलैंड एंड यूनाइटेड किंगडम सिंस लॉन्ग. ओके, नाउ इसके बाद अगर हम बात करें, वेस्ट यूरोपियन कंट्रीज से हो गया. नाउ वन इंपॉर्टेंट आइबेरियन पेनिनसुला, दैट इज It includes Spain, Portugal and Andorra. Spain, Portugal and Andorra. अब मैं आपको एक चीज बताता हूँ, आपको याद आएगा. In the last lecture, we have discussed elaborately about the Strait of Gibraltar. What was the Strait of Gibraltar? मैं आपको थोड़ा सा वो बता रहा हूँ, so that आपको revision भी होगा, and उससे you can correlate कि जो हमने Strait of Gibraltar part 2 के अंदर पढ़ा था, अब उसका काम हमारा part 4 में आ रहा है. ठीक है, तो I am going to rub this. Please jot down while pausing the video. So now I am going to tell you about this. Iberian Peninsula. See, what we have discussed, if it is Europe and if it is Africa, then this is called Strait of Gibraltar. Strait of Gibraltar. ये आपको याद हो चुका था अगर आपने पार्ट टू पढ़ा है. ओके जी हाँ, इफ यू हैव लर्न पार्ट टू तो आपको स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर के बारे में आ गया होगा, पक्की बात है. ठीक है, अब आपको ये बात पता होना चाहिए कि भाई साहब ये जो कंट्रीज हैं, कौन कौन सी कंट्रीज इनको टच कर रही है. तो जो यहां पर कंट्री टच कर रही थी वो कौन सी थी, स्पेन. कौन सी थी, स्पेन. ये बैठा आपका स्पेन, ये बैठा आपका स्पेन. और स्पेन के लेफ्ट में आप जाओगे अगर, तो दिस इज गोइंग टू बी पोर्चुगल. दिस इज गोइंग टू बी पोर्चुगल. और एक थोड़ा सा यहां पे चले जाओगे तो यहां पे एक थोड़ा सा ऑकवर्ड नेम है, एंडोरा. क्या है, एंडोरा. बार बार बोलोगे तो याद हो जाएगा, एंडोरा. सो स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर अगर याद है तो आपको ये लोकेशन भी याद हो गई कि दिस इज कॉल्ड आइबेरियन पेनिनसुला. सो आइबेरियन पेनिनसुला कंप्राइजेस थ्री कंट्रीज, स्पेन, पोर्चुगल एंड एंडोरा. ठीक है, तो अब मेरे ख्याल से सब कुछ याद हो गया होगा. अब मैं बिना देखे मैं भी बोलने की कोशिश करता हूँ, आप भी कोशिश करो. ठीक है, सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, व्हाट वी हैव स्टडीड, लेट मी टेल यू.
सबसे पहले हमने पढ़ा स्कैंडिनेवियन कंट्रीज, उसके अंदर मैंने आपको क्या बताया, एक बताया साइंस में बचपन से पढ़ रहे हो डीएनए, ए को हटाओ एस को डालो डीएनएस, सो डी इज फॉर डेनमार्क, एन इज फॉर नॉर्वे, एस इज फॉर स्वीडन, काम खत्म। उसके लेफ्ट में फिनलैंड भी मिल जाएगा और आइसलैंड मिल जाएगा, जो कि कभी कभी इसको इसके साथ भी बोलते हैं, बट बेसिकली दीज थ्री कंट्रीज कंप्राइजेस स्कैंडिनेवियन कंट्रीज। इसके बाद हमने पढ़ा वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज। अब वेस्टर्न मतलब क्या हो गया, वेस्ट पार्ट, इसमें क्या बड़ी बात है, सबको पता है कि सबसे वेस्ट पे कौन लाई करता है, यूके, यूके के बगल में आयरलैंड है, और एक और कंट्री कौन सी बताई थी, उसके नीचे फ्रांस बैठा है, सो फ्रांस यूके और आयरलैंड आर कॉल्ड वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज। लास्ट वॉज आइबेरियन पेनिनसुला, स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर के बारे में पार्ट टू में आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है, तो ये भी पता होना चाहिए था कि उसके ऊपर स्पेन है और स्पेन के बगल में पोर्चुगल है और उसके बगल में एडोरा है, सो ये तीनों कंट्रीज को मिला के हमने आइबर पेनिनसुला बोल दिया। सो दीज आर द इंपॉर्टेंट पेनिनसुला ऑफ द यूरोप विच यू शुड नो। और एक चीज मैं आपको रिविजन कराना चाहूंगा कि लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने कोकासम माउंटेन के बारे में पढ़ा था, अब देखो मुझे भी याद हो रहे हैं, आपको भी याद हो गए होंगे शायद, वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द कोकासस माउंटेन। ओके, एक चीज जो इंपॉर्टेंट है दैट यू शुड नो, अगर ये माउंटेन है आपका, इफ दिस इज कोकासस माउंटेन, आई एम राइटिंग सी एम, ओके, सो लेफ्ट साइड में क्या पड़ेगा, ब्लैक सी, और राइट सी में क्या पड़ेगा, कैस्पियन सी। ये बहुत इंपॉर्टेंट मैप है, मैंने पार्ट थ्री के अंदर आई हैव डिस्कस्ड एंड इंसर्टेड वन इमेज, आप उसको ढंग से देखो तो आपको यही दिखेगा कि जो कोकासस माउंटेन है, दिस इज आर माउंटेन रेंज विच इज सेपरेटिंग टू सीज, ब्लैक सी एंड कैस्पियन सी, एंड कैस्पियन सी इज ऑल्सो अ लेक, बिकॉज ये भी आपको मैंने बताया था, बिकॉज इट इज सराउंडेड बाई लैंड फ्रॉम ऑल फोर साइड्स। वॉट इज लेक, एनी वाटर बॉडी विच इज सराउंडेड बाई फोर लैंड मासेस, दिस इज कॉल्ड लेक, सो कैस्पियन सी इज ऑल्सो कॉल्ड द लेक। So I hope you are clear with this lecture, and if you liked it, please do subscribe and share with your friends. Thank you so much.